नाउ वी विल टेल द चिल्ड्रन दैट स्नेक्स का जो हमने एस साउंड बताया वो ट्रेस करके सबसे पहले हम बच्चों को बताएंगे। आप इस तरीके से ट्रेस करके दे दीजिएगा, बच्चे अपने अकॉर्डिंग करेंगे और उनको बोलिएगा कि सबसे पहले सिंपल लाइंस में बनाना सीखें। सिंपल लाइंस में बना करके देंगे हम उनको, उसके बाद हम उनको 4 लाइंस की कॉपी में कराएंगे। सबसे पहले हमने एस बनाने सिखाया, ट्रेसिंग के अकॉर्डिंग बच्चों ने देखा कि इस तरीके से एस बनाना है। आफ्टर दैट वी विल स्टार्ट 4 लाइंस नोटबुक व्हेन दे लर्न इन द simple notebook. After that we will give them 4 line notebook. Then they will try to make the letter. Okay. हम उसके बाद ट्रेसिंग के बाद हमारा जो आता है, हम बच्चों को एक्टिविटी के थ्रू भी समझा सकते हैं। जैसे कि हमारे पास ये हैं, जैसे कि ये है मेरे पास, जो भी एक्टिविटी आप कराना चाहो एज अ क्राफ्ट एक्टिविटी भी हम करा सकते हैं। उसमें कुछ हम ऐसे ऑब्जेक्ट्स यूज़ कर सकते हैं जो ऑब्जेक्ट फैमिलियर हों बच्चे से और अल्फ़ाबेट से रिलेटेड हों। जैसे कि दिस इज़ दी सोप, तो बच्चा इस पर देखेगा सा का साउंड आ रहा है, एस का साउंड आ रहा है, सोप। तो हम बच्चे से पूछ सकते हैं कि व्हाट इज़ दिस, तो बच्चे जैसे बताएगा साउंड, एस का साउंड है, सोप बोलेंगे इसको। दिस इज़ दी स्केल, दिस इज़ दी स्केल। हम बच्चे से पूछेंगे व्हाट इज़ दिस स्केल, तो बच्चा ऑब्जेक्ट के थ्रू आइडेंटिफाई कर रहा है, तो बच्चे को पता है कि ये स्केल है, सा का साउंड दे रहा है, यानी कि एस का साउंड दे रहा है, स्केल। और नेक्स्ट हम बच्चों को बता सकते हैं कि व्हाट इज़ दिस, व्हाट इज़ दिस स्पून, स्पून। तो हम बच्चे को